मैं एचएम अमितपाल सिंह अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म एजुकेशन स्क्वायर में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो टाइपिंग चल रही है 6 फरवरी से, उस टाइपिंग में कैसा मैटर आ रहा है, कितने बच्चे पास हो रहे हैं, कितने बच्चे फेल हो रहे हैं, कैसा हार्ड हो रहा है मैटर या आसान हो रहा है, सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग हो रही है या वर्ड पेयर पर टाइपिंग हो रही है। तो आइए करते हैं वीडियो स्टार्ट। यदि कोई मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आइए करते हैं वीडियो स्टार्ट। बीएसएफ